सीखने के उद्देश्य। इस अध्याय में उपयोगकर्ता पीसीबी के प्रकार और सोल्डरिंग की तकनीकों के इन सब पहलुओं को जानेंगे। पीसीबी के प्रकार, सोल्डरिंग और डी सोल्डरिंग की तकनीक और सामग्री, ईएसडी और हीट सिंक्स, अच्छे सोल्डरिंग की सही तकनीक, एंटीस्टैटिक सामग्री संभालना और बिना किसी दोष के सोल्डरिंग करना, पीसीबी का परिचय। ट्रैक पैड्स का प्रयोग करके विभिन्न कंपोनेंट्स को इलेक्ट्रिकली जोड़ने के लिए एक प्रिंटेड सर्किट बोर्ड का उपयोग होता है। पीसीबी की विशेषताएं। पीसीबी पर उपस्थित ट्रेस में सपाट और संकरा कॉपर फॉइल होता है। कंडक्टर का रेजिस्टेंस ट्रेस की मोटाई से निर्धारित होता है। कैम की पद्धति में बहुत सी प्रक्रियाएं शामिल हैं जिनका उपयोग करके पीसीबी का निर्माण किया जाता है। पैनलाइजेशन। पीसीबी को पकड़ें। कॉपर पैटर्निंग एक फोटो मास्क पर बनाया हुआ पैटर्न है। लैमिनेशन बोर्ड को लैमिनेट करें। ड्रिलिंग पीसीबी में होल्स ड्रिल करें। प्लेटिंग और कोटिंग कॉपर पीसीबी निकल के ऊपर सोल्डर टिन और गोल्ड के साथ कोटेड होते हैं। लेजेंड प्रिंटिंग अन्य उपयोगी जानकारी जैसे कि टेस्ट पॉइंट्स कहां हैं, स्विच की सेटिंग्स आदि प्रिंट होते हैं। पीसीबी के प्रकार। पीसीबी के विभिन्न प्रकार इस तरह से हैं। डबल साइडेड या सिंगल साइडेड। सिंगल साइडेड पीसीबी एक रिजिड मटेरियल पर कॉपर की एक परत से मिलकर बनती है, जबकि डबल साइडेड पीसीबी एक रिजिड मटेरियल पर कॉपर की दो परत से मिलकर बनती है। फ्लेक्सिबल यह एक डाइइलेक्ट्रिक फिल्म पर सिंगल कंडक्टर की परत होती है। मल्टीलेयर वे डबल साइडेड पीसीबी बोर्ड पर 3 से अधिक कॉपर की परतों वाले बोर्ड हैं जो कि एक दूसरे से एक विशेष चिपकाने वाले पदार्थ से जुड़े होते हैं। फ्लेक्सी रिजिड बोर्ड डाइइलेक्ट्रिक फिल्म और रिजिड कॉपर मटेरियल पर कॉपर कंडक्टर की परतों के मिश्रण से मिलकर बनते हैं। मेटल बैक्ड एलईडी तकनीकों में कॉपर की बजाय एल्यूमीनियम बैक्ड पीसीबी का प्रयोग होता है। बेरीड और ब्लाइंड वायर्स मल्टीलेयर बोर्ड में जब कुछ कंडक्टर पैटर्न्स की जरूरत होती है तब बेरीड और ब्लाइंड वायर्स पैटर्न का इस्तेमाल होता है। कंट्रोल्ड इंपीडेंस सर्किट बोर्ड का इस्तेमाल उन एप्लीकेशन या प्रयोगों में होता है जिनमें अत्यधिक सिग्नल इंटीग्रिटी की जरूरत होती है। माइक्रोवायर्स ऐसे बोर्ड्स होते हैं जिनमें पूरे में कनेक्टिंग होल्स होते हैं। सिरेमिक्स पर कॉपर प्लेटिंग इलेक्ट्रोलिटिक प्रक्रियाओं के लिए सिरेमिक से बने पीसीबी का प्रयोग होता है जो कॉपर से कोटेड होती है और इसमें निकल, गोल्ड या सिल्वर फिनिश भी होता है। माइक्रोवेव या आरएफ माइक्रोवेव रेडियो फ्रीक्वेंसी पीसीबी का प्रयोग सेलफोन में होता है क्योंकि वे सिग्नल के बदलने पर प्रतिक्रिया कर सकते हैं। सीक्वेंशियल बिल्ड्स यह मल्टीलेयर पीसीबी के समान है। कॉपर इनवॉर कॉपर यह पीसीबी इनवॉर की एक परत जो कॉपर की दो परतों के बीच सैंडविच्ड की तरह होता है उनसे बना होता है। इनवॉर लौह मिश्र धातु युक्त निकल होता है। हीट सिंक बॉन्डिंग पीसीबी के इस प्रकार में एल्यूमीनियम को फैब्रिकेट कर बोर्ड से जोड़ा जाता है ताकि गर्मी निकल सके। सोल्डरिंग का परिचय। सोल्डरिंग कुछ धातुओं के बीच एक मैकेनिकल और इलेक्ट्रिक जॉइंट को स्थापित करने की प्रक्रिया है। यह सोल्डर की मदद से किया जाता है। सोल्डर एक फ्यूजिबल मेटल अलॉय है जो विभिन्न धातुओं के मेटल टुकड़ों को जोड़ने में सक्षम होता है। यह जरूरी है कि सोल्डर का मेल्टिंग पॉइंट उन धातुओं के मेल्टिंग पॉइंट से कम हो। सोल्डरिंग की तकनीकें। विभिन्न सोल्डरिंग की तकनीकें इस प्रकार हैं। कंडक्शन सोल्डरिंग प्रक्रिया मूल रूप से पारंपरिक हस्त सोल्डरिंग तकनीक है। इंडक्शन सोल्डरिंग में इंडक्शन की गर्मी का प्रयोग कर सोल्डर को पिघलाया जाता है। हॉट बार रिफ्लो यह एक सेलेक्टिव सोल्डरिंग की विधि है जहां सोल्डर्स को पिघलाने के लिए थर्मोट्स का उपयोग होता है। लेजर इस विधि में इलेक्ट्रिकल कनेक्शन जॉइंट के लिए 30 से 50 वॉट की शक्ति का प्रयोग किया जाता है। पाइप सोल्डरिंग कॉपर पाइप्स और ट्यूब्स इस विधि के द्वारा जोड़े जाते हैं। इंफ्रारेड सोल्डरिंग
फाइबर्स में से इंफ्रारेड स्रोत को पारित किया जाता है जो दो पदार्थ जिन्हें सोल्डर करना है पर केंद्रित होती है और सोल्डरिंग हो जाती है। रेजिस्टेंस सोल्डरिंग। रेजिस्टेंस सोल्डरिंग में इलेक्ट्रिक करंट को सोल्डर के द्वारा पारित किया जाता है जिससे सोल्डर पिघल जाता है। मैकेनिकल और एल्यूमीनियम सोल्डरिंग। यह ब्रेजिंग ऑपरेशन के समान है मगर यहां अंतर यह है कि जिंक एलॉय का उपयोग फिलर के रूप में एल्यूमीनियम धातु के भागों को जोड़ने के लिए होता है। वेव सोल्डरिंग। कन्वेयर, फल्क्सर, प्रीहीटर्स, सोल्डर तरंग या वेव। वेव सोल्डरिंग में धातु के भागों को जिन्हें सोल्डर करना है उन्हें चिपकाने वाले पदार्थ के साथ रखा जाता है। तब तरंग के रूप में सोल्डर सामग्री को इनके द्वारा पारित किया जाता है ताकि सोल्डर धातु पिन्स और पैड्स पर होता है और पूरे पीसीबी पर नहीं आता। हैंड सोल्डरिंग। हस्त या हैंड सोल्डरिंग सोल्डरिंग का पारंपरिक तरीका है जिसमें एक सोल्डर गन और सोल्डर की पतली तार का प्रयोग कर कंपोनेंट को पीसीबी पर जोड़ा जाता है। यह अभी भी कभी कभी प्रयोग किया जाता है। रीफ्लो सोल्डरिंग। इस प्रक्रिया में सोल्डर पेस्ट का उपयोग पैड्स पर कंपोनेंट्स चिपकाने के लिए किया जाता है जिसके बाद पूरी संरचना को ओवन में रख दिया जाता है। स्टेन्ड ग्लास सोल्डरिंग। इस तकनीक में कॉपर की बनी सोल्डरिंग टिप्स का उपयोग 3 डायमेंशनल स्टैंड ग्लास बनाने में होता है। डीसोल्डरिंग। डीसोल्डरिंग की प्रक्रिया ट्रबल शूटिंग, मरम्मत और प्रतिस्थापन के लिए पीसीबी में से कंपोनेंट्स और सोल्डर को हटाने के लिए की जाती है। डीसोल्डरिंग की तकनीकें। सोल्डरिंग की तकनीकें ये सब हैं। थ्रू होल। इस तकनीक में जोड़ को तब तक गर्म करना शामिल है जब तक कि सोल्डर पिघल न जाए और कनेक्शन हटाया जा सके। सरफेस माउंट। इस तकनीक में सरफेस माउंट कंपोनेंट्स की लीड्स को काटना शामिल है और सोल्डरिंग गन के द्वारा अतिरिक्त सोल्डर को हटाना। ब्लोइंग हॉट एयर। जब कंपोनेंट्स आईसी में अच्छे से पैक्ड होते हैं तब विशेष हीट गन का उपयोग बिना दूसरे कंपोनेंट्स को पिघलाए जॉइंट को गर्म करने के लिए होता है। डीसोल्डरिंग के उपकरण। डीसोल्डरिंग में उपयोग आने वाले उपकरण हैं हॉट एयर गन्स, डीसोल्डरिंग पंप्स, गर्म किए हुए सोल्डरिंग ट्वीजर, वैक्यूम और प्रेशर पंप्स। डीसोल्डरिंग की सामग्री। डीसोल्डरिंग में इन सब वस्तुओं का उपयोग होता है। सोल्डर विक, रिमूवल एलॉयज और रिमूवल फ्लेक्सेस। इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज। इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स को जब एक दूसरे के साथ संपर्क में रखा जाता है तब जो चार्ज उत्पन्न होता है उसे इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज कहते हैं। इसलिए जब बोर्ड पर कंपोनेंट्स की सोल्डरिंग करें तब ईएसडी से बचने के एहतियात जरूर लें। हीट सिंक। हीट सिंक एक ऐसा उपकरण है जो आसपास के वातावरण में गर्मी को वितरित कर उपकरण को ठंडा करता है। अच्छी सोल्डरिंग के तरीके। सोल्डरिंग का सही तरीका। सोल्डरिंग की प्रक्रिया को सुचारू रूप से किए जाने के लिए कुछ स्टेप्स को सुनिश्चित करना अनिवार्य है। सोल्डरिंग गन की टिप को सोल्डर से कोटिंग करना, सोल्डरिंग गन को पर्याप्त गर्म करना, काम समाप्त होने पर एक गीले स्पंज से टिप को साफ कर लें। एंटीस्टैटिक सामग्री की हैंडलिंग। जैसा कि पहले भी बताया गया है कि कंपोनेंट्स एक दूसरे के साथ संपर्क में आने पर चार्ज पैदा करते हैं, वह एंटीस्टैटिक पदार्थ कहलाते हैं। ऐसे पदार्थों को विशेष पॉलीथीन की थैलियों में बंद करके रखने की आवश्यकता होती है ताकि कोई चार्ज न उत्पन्न हो। सोल्डरिंग के शून्य दोष। सोल्डरिंग की सर्वोत्तम विधि और ड्राई फिल्म सोल्डरिंग मास्क का प्रयोग करके शून्य दोष वाली सोल्डरिंग को प्राप्त किया जा सकता है। निष्कर्ष। इस अध्याय में उपयोगकर्ता ने पीसीबी के प्रकार और सोल्डरिंग की तकनीकों के दिए गए पहलुओं को पूरा किया है। पीसीबी के प्रकार, सोल्डरिंग और डीसोल्डरिंग की तकनीक और सामग्री, ईएसडी और हीट सिंक्स, अच्छे सोल्डरिंग की सही तकनीक, एंटीस्टैटिक सामग्री संभालना और बिना किसी दोष के सोल्डरिंग करना।